एक मई आज एक मई महाराष्ट्र दिन और कामगार दिन हमारे पूरे महाराष्ट्र में सेलिब्रेट किया जाता है और हमारे उल्लासनगर शहर में भी महानगर पालिका की तरफ से सुबह से हमने कई प्रोग्रामों का आयोजन किया था महानगर पालिका के कार्यालय में फ्लैग होस्टिंग होने के बाद भी कुछ कार्यक्रम हुए और उसके बाद यहाँ पे सिंधु भवन में इसका बड़ा आयोजन हमने किया है जिसमें ग्राउंड फ्लोर पे हमने पुस्तकों का आयोजन पुस्तकों का प्रदर्शन रखा है और जिसे सदामंगल पब्लिकेशंस की तरफ से जो बॉम्बे का पब्लिकेशन है उनके समन्वय से हमने ये प्रदर्शन आयोजित किया है इस प्रदर्शन में अलग अलग भाषाओं में किताबें हैं मराठी में है सिंधी भाषा में है हिंदी में है और सभी सभी वर्ग के लिए उसका उपयोग हो सकता है छोटे बच्चे से लेकर तो सीनियर सिटीजन्स तक उसका उपयोग हो सकता है स्पर्धा परीक्षा के जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी उसका फायदा हो सकता है और उसका उद्देश्य ये था उसका उद्देश्य ये है कि हम यहाँ पे जो लोग आएंगे किताबें खरीदने के लिए आएंगे या किताबें देखने के लिए आएंगे तो हम उनको सहूलत देंगे किताब खरीदने पर सहूलत देंगे जिसके पास मतदान आई कार्ड नहीं है तो उसे टेन परसेंट की सहलत मिलेगी उसके अलावा जो जिनके पास मतदान ये होगा आई कार्ड होगा तो उसको हम ट्वेंटी परसेंट सहूलत देंगे और उसमें हमने और एक प्रावधान रखा है कि जो स्टूडेंट्स खरीदी करेंगे तो उनको हम टेन परसेंट महानगर पालिका की तरफ से एक एडिशनल सहूलत देंगे इस प्रकार का प्रावधान रखा है और इसका उद्देश्य यह है, है कि हमारा मतदान मतदान होने जा होने वाला है बीस तारीख को बीस मई को तो उसमें ज्यादा से ज्यादा लोग पार्टिसिपेट करें इस मतदान प्रक्रिया में ज्यादा से ज्यादा लोग आए ये हमारा उद्देश्य है इसके लिए भी उसका आयोजन किया गया है उसके अलावा इस यहाँ पे हमने हमारे सिटी से अभिषेक टाले नाम के एक कैंडिडेट यूपीएससी क्वालिफाई किए हैं आई एस में उनका सिलेक्शन होने जा रहा है तो उनका भी हमने यहाँ पे नागरिक सत्कार रखा था और उसके लिए बहुत बड़े पैमाने पर आ, लोग यहाँ पे आए थे आ, जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं एमपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो बच्चे भी यहाँ पे बड़े पैमाने पर आए थे उसके अलावा यहाँ पे हमारे स्कूलों के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने बहुत अच्छे परफॉर्मेंसेस किए कल्चरल प्रोग्राम्स हुए आ, अच्छे गाने अच्छे डांस और आ, अलग अलग तरीके के परफॉर्मेंसेस यहाँ पे हुए हैं इन ऑल ये पूरा दिन जो है आज का महाराष्ट्र महाराष्ट्र डे और कामगार दिन का हमारे कारपोरेशन की तरफ से हमने बहुत सारे प्रोग्राम का आयोजन करके एक उत्साहित वातावरण सिटी में निर्माण करने की कोशिश की है उल्हासनगर महानगरपालिकेतर्फे ही जी पुस्तक प्रदर्शनी भरवली आहे त्याचं मी खूप खूप फुँ स्वागत करतो अभिनंदन करतो आणि अशाच पद्धतीचे उपक्रम आपल्या उल्हासनगर शहरात घडावे जेणेकरून जास्तीत जास्त शिक्षणाचं महत्त्व सर्वांना पटावं आणि पुस्तकांप्रती सर्वांना गोडी लागावी आवड लागावी याबद्दल यासाठी जास्तीत जास्त आपले प्रयत्न सुरू असावेत त्याचप्रमाणे मी शुभेच्छा देतो उल्हासनगर महानगरपालिकेच्या सर्व कर्मचाऱ्यांना आयुक्त साहेबांना उपायुक्त साहेबांना की त्यांनी असा एक इनिशिएटिव्ह एक उपक्रम राबवला नक्कीच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर कॉम्पिटेटिव्ह एक्झामिनेशन तर्फे जी अभ्यासिका होती त्यात मला अभ्यास करण्याची संधी भेटली एक अतिशय उत्तम असं वातावरण तिथे आहे आणि त्याच पद्धतीने प्रेरणादायी वातावरण आपल्या क्रिएट करण्यासाठी या अभ्यासिकाचा खूप मोलाचा वाटा आहे तसंच या अभ्यासिकेतून जास्तीत जास्त प्रशासकीय सेवेत किंवा यूपीएससी एम पी एस सी तर्फे जी काही विद्यार्थी आहे त्यांना एक खूप चांगलं ऍटमॉस्फिअर ही अभ्यासिका देते असं मला वाटतं मला असं वाटतं की जेव्हा हा टेक्नॉलॉजीचा काळ आहे ऑफकोर्स आपल्याला टेक्नॉलॉजिकल नवीन नवीन गोष्टींची आपल्याला संबंध आपला येतो परंतु पुस्तकांचं एक आपलं वेगळं महत्व आहे की एक, एक युनिकनेस आहे त्यामुळे पुस्तकांप्रती आपण नेहमी जास्तीत जास्त त्यांना वाचण्याचा प्रयत्न करावा जास्तीत जास्त जेवढी आपण पुस्तकं वाचू त्या पुस्तकांमुळे आपलं ज्ञान उभरेल आणि मला वाटतं कितीही आपलं इंटरनेटचा युग आलं कितीही आपण व्हिडिओ किंवा ऑडिओचं युग आलं तरी सुद्धा पुस्तकांना कुणीही रिप्लेस करू शकणार नाही असं मला वाटतं माझ मुळात हेच सल्ला असेल की आपण जर भरकटलेले असतात काही जर आपल्याला लक्षात आलं की आपण आपल्या ध्येयापासून भरकटत आहोत तर आपल्या संस्कारांप्रती आपल्या महाराष्ट्र धर्माप्रती आपण परत यावं आणि जास्तीत जास्त अभ्यासाकडे शिक्षणाकडे त्यांनी लक्ष द्यावं जेणेकरून आपण एक आ, सामाजिक जी आहे सलोखा आपण मेंटेन करू शकू आणि जास्तीत जास्त आपण मुला दुसऱ्या मुलांसाठी देखील प्रेरणादायी ठरू शकू